नमस्कार दर्शक बंधु जी सकाळर 5टी बछा बछा बड़ खबर को मैं आसी विश्वजित आपण मन देखुं एसजीबी न्यूज जोड़े चैनल दर्शक बंधु जदि भिडियोटी भल लगे भिडियोटी को लाइक करूँ सांग भिडियोटी को शेयर करूँ और आपण जदि आम चैनल को प्रथम कर देखुवे ही आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे थिबा बेल आइकन को दबाई और नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखु जहाद्वारा आपण चैनल प्रत्येक लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम देखिपारे। नंबर 1 प्रबल ग्रीष्म प्रवाह भितर आसिला खुशी खबर 8टी जिले में हेब कालबैशाखी वर्षा वर्तमान सारा ओडिशा ततलाहांडी भाजी परिस्थिति देखा देछि। जनसाधारण डहल विकल हेबारे लागिछंती कारण दीर्घ दिन धरि राज्य में जेपरि तापमात्रा प्रभावित हेउछि सेथिरे जनजीवन अस्तव्यस्त होई पड़िलानी। एपरि परिस्थिति रे पाणीपाग नै आसिछि एक खुशी खबर ताहेले राज्यर 8टी जिले में हेब कालबैशाखी वर्षा। भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग विभाग अनुसार राज्यर बलांगीर कलाहांडी गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट नुआपड़ा एवं नवरंगपुर जिले में कालबैशाखी प्रभाव अनुभूत हेबारे लागिछि। फल किछि अंचल रे पवन 50 रु 60 किमी प्रभावित होगा सह बिजुली घड़घड़ी एवं कुआपथर वर्षा संभावना रही बोली कहुछि। नंबर 2 8 मल्लिक रे धर्मेंद्र ओडिशा को 1 नंबर करने आह्वान पुणी राज्य सरकार को टार्गेट करिसेंती केंद्र मंत्री धर्मेंद्र प्रधान। ओडिया लोकन को घृणा करुथुबा लोकन पाखरे राज्यर रिमोट कंट्रोल थिबा कही एथर ओडिशार अस्मिता पई भोट देबाकू निवेदन करिसेंती। प्रधानमंत्री आह्वान क्रमे ओडिया अस्मिता को जागृत करी आम राज्य ओडिशा को 1 नंबर राज्य भावे गढ़ी तोलिबा पई बीजेपी ही एकमात्र भरोसा बोली से कहते। ओडिशा रे प्रथम थर पई बीजेपी सरकार और केंद्र रे तृतीय थर पई बीजेपी सरकार हेबो बोली से दृढ़ोक्ति प्रकाश करिसेंती। नंबर 3 डबल इंजिन नुहे जोड़ी शंख दरकार ओडिशा पई डबल इंजिन नुहे जोड़ी शंख आवश्यक। पड़ोसी छत्तीसगढ़ डबल इंजिन सरकार सह ओडिशा को तुलना कले फरक स्पष्ट जना पड़िबो। मुख्यमंत्री पई मालकानगिरी जिलार विकास सर्वागे तेणु समस्त नुआ योजना ए जिल्लारू आरंभ होईछि। मालकानगिरी जिलार कालीमेला एवं माथिली रे आयोजित जनसभा रे आज एमिति संबोधन करी बीजेपी को सीधासलख टार्गेट करिसेंती वरिष्ठ बीजेडी नेता तथा 5टी अध्यक्ष भिके पांड्यान। सेहीपरि कोटपाड़े सरकार उपलब्धिर हिसाब दे बीजेपी को गणी गणी समालोचना करथिले। नंबर 4 दुकान कांथ खोली मोबाइल चोरी 3 गिरफ 12 मोबाइल जबत। रेडाखोल सहर दिनकू दिन चोरी डकैती बढ़िबारे लागिछि। पुलिस रात्रे पेट्रोलिंग ठीक भाबरे करुनथिबारु चोर माने अन्यासरे चोरी करिबारे सफल हेउछंती। सम्बलपुर जिला रेडाखोल सहरर स्थानीय भीमभूमि मार्केट रो एक मोबाइल दुकान रु चोरी अभियोग रे 3 जन युवक को गिरफ्त करने सह 12टी मोबाइल फोन जबत करिबारे सफल होईछि पुलिस। गिरफ युवक माने हेले राउरकेला स्टील प्लांट थाना अंचल जड़े नाबालक सहित विक्रम डंग और सुनील मुंडा। नंबर 5 अखिलेश यादव को बड़ प्रतिश्रुति इंडिया मेंट सरकार गठन कले अग्निवीर योजना हेब बंद। लोकसभा निर्वाचन को दृष्टि रखी समाजवादी पार्टी राष्ट्रीय सभापति अखिलेश यादव एडा लोकसभा आसन एसपी प्रार्थी देवेश सास्या को समर्थन करी संविधान बचाओ रैली रे संबोधित करिसेंती। एही समय समाजवादी पार्टी राष्ट्रीय सभापति अखिलेश यादव कहते जे जदि संविधान बंचिब तेबे गणतंत्र बंचिब एवं गणतंत्र बंची रहिले भोट देवार अधिकार बंचिब। एही समय एसपी मुख्य अखिलेश यादव दाबी करिसेंती जे मोदी सरकार जो अग्निवीर योजना आनिछंती इंडिया मेंट सरकार गठन हेले सही योजना रद्द होइजिब एवं पूर्व व्यवस्था कार्यकारी हेब।